एक दिन जंगल में एक नन्हे बंदर को एक पुराना ढोल मिला। जब उसने उस पर थपकी दी तो उसमें से मीठे फल गिरने लगे। बंदर बहुत खुश हुआ और हर दिन ढोल बजाकर फल खाने लगा। लेकिन एक चालाक लोमड़ी ने यह देख लिया और सोचा, अगर मैं यह ढोल ले लूं तो हमेशा फल मिलते रहेंगे। वह चुपके से बंदर के सोने के बाद ढोल चुराकर भाग गई। लेकिन जब उसने ढोल बजाया तो उसमें से कांटे गिरने लगे। बंदर हंसकर बोला, जो चीज मेहनत से मिले वही असली खुशी देती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करें।